सुबह से बाल बना रही है मेरी गाड़ी में सिर्फ बाल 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 दिख रहे हैं। नहीं, ये जो लड़की मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मेरी बेस्ट फ्रेंड है ना, मैं तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड हूँ। मुझे लगता है वीडियो चालू है। वीडियो चालू ही नहीं हुआ। अब एक नंबर का हमारा हॉलिडे चौपट हो चुका है। हालत देखिए, आदमी अदरक हो गया है, आदमी कहीं से भी बढ़ रहा है। तो शादी से पहले मैंने तो सोचा था कि बेटा कुत्ते समान मारता हूँ मैं, ऐसे बोलिए। I don't know what is wrong with me और क्यों हूँ मैं इतना बेचैन, किसे करूँ कंप्लेन, किस पे डालूँ मैं ब्लेम, क्यों रे मेरे साथ में सारे माइंड गेम्स, दोस्त बन गया अब ये साला पेन, अब भाड़ में जा लाइफ के सारे एम, रोज मैं खुद से कहता हूँ that you just need to relax Dino James, मैं भी चाहता हूँ हमेशा खुश रहूँ और ये फालतू के थॉट से दूर रहूँ, पर ये मोटी लोहे की जंजीरों से कोई आइडिया है मैं कैसे छूटूँ, दिमाग की मैंने लगा दी है ये कौन सा ख्याल इतना हावी है, माँ बाप का सोच के मैं जिंदा हूँ, बाकी जीने की कोई वजह नहीं है, बाकी है जाने क्यों बदल रहा है मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, मैं अंदर से जरा भी खुश नहीं हूँ, ऐसा लगता है किसी ने एक बड़ा सा स्क्रू निकाला हुआ है मेरे दिल के थ्रू, कभी लगता है उसे मैं जानता हूँ फिर नहीं मिलता है मुझे कोई क्लू, वेट डोंट टेल मी तू है, हेलो बेबी इज इट यू, क्या ये तू है जो मेरे अंदर अब तक कैसे कुंडली मार के चुप के बैठी है, अब क्या चाहिए तुझे जो मेरे पास था ऑलमोस्ट सब कुछ तो तू ले गई है, आई कांट बिलीव दैट अभी तक पगली तू मेरे अंदर ऐसे जिंदा है, इस गेम का साला कोई रेफरी है जो हम दोनों के पॉइंट गिन रहा है, तुझे जरा सा भी आइडिया है मेरी लाइफ कैसे अपसाइड डाउन बदल गई है, कभी लगता है तेरा लॉस्ट माय माइंड, समझ नहीं आता क्या गलत क्या सही है, दो दिन में तूने मुझे भुला दिया, पीस ऑफ फूड तेरे अंदर क्या कोई दिल नहीं है, तुझे अनकंडीशनली मैंने प्यार किया है, शायद इतनी सी मेरी गलती है, तुझे याद है तू हक करके कहती थी डी प्रॉमिस मी दैट यू नेवर लीव मी, मैं था पर जब मुझे जरूरत थी बेबी तू मुझे कहीं भी दिखाई दी नहीं, उलझ गई थी यार साली जिंदगी था बिटवीन अ डेविल एंड अ फकिंग डीप सी, आई विश तू मुझे समझ पाती उस वक्त मैं तेरी सबसे ज्यादा नीड थी, जानती है तेरे कारण मैंने कितने दोस्त छोड़े, मैंने उन सब तक बातें की नहीं, मैंने क्या क्या सहा तेरे चक्कर में, किसी को बता भी नहीं सकता मैं लाउडली, ये सब जानकर भी यू नो क्यों हमेशा सुनता रहता था मैं तेरी की कॉज आई रियली लव्ड यू, पहले दिन से मैंने तेरे को समझ लिया था अपनी बीवी, कभी लगता है कि मैं ऐसा क्या करूं जो तू मेरे पास वापस आ जाए, मैं तुझे ऐसा क्या बोलूं जो तू मेरे सारे सैक्रिफाइसेस को समझ पाए, काश मैं तुझे बता पाता लड़की हाउ मच यू रियली मीन टू मी, मैं ऐसा क्या करूं जो एक बार तो कम से कम तुझे कभी मेरी याद आए, रिमेंबर एक बार हमने पी ली थी फिर बाद में तूने सरप्राइज रिंग दी थी, मैं तो लिटरली आ गया था ऑन मनी, लोगों से भर गया था ना पूरा सीसीडी, अब भी जाता हूँ तो वेटर्स पूछते हैं सर जी कि आजकल मैडम दिखती नहीं, फिर मैं झूठ बोलता हूँ कि तू काम में बिजी दैट शी इज वर्किंग फॉर जंबिक एमएनसी, मैं कुछ भी करूँ बेबी क्या फर्क पड़ता है, तूने तो वही किया जो तुझे करना है, पता नहीं था कि जब मैं लट्टू था उस समय से एच ने मुझे डरना है, सब बोलते भाई तू बदल गया है, तू पहले वाला फनी डीनो नहीं लगता है, मैं जिंदा हूँ साला वो काफी है, मुझे खुद नहीं पता मुझे करना क्या है, मैं मानता हूँ मैं कंगाल था, मैं मानता हूँ मेरा बुरा हाल था, मैं मानता हूँ कि मैं एक लूजर हूँ और तेरे फ्रीडम के बीच में एक वॉल था, मैं मानता हूँ कि हजारों लाखों बार शायद तू मेरे कारण रोई है, मैं मानता हूँ सब बर्बाद हो रहा था और मैं एकदम लाचार था, मैं मानता हूँ मैं इनसिक्योर हूँ और तेरे दोस्तों को लेकर परेशान था, मैं मानता हूँ मैं चिल्लाता था और हमेशा लड़ने को तैयार था, मैं मानता हूँ हर वक्त शिकायतों का मेरे पास एक बहुत बड़ा भंडार था, पर भगवान जानता है बेटा तेरे को लेकर मेरे अंदर सिर्फ और सिर्फ बहुत प्यार था, ये होने का भी शायद कोई कारण ही होगा, इसमें भी शायद उनकी कोई मर्जी है, क्योंकि ना तू मेरे चाहने से आई थी बेबी और तू ना मेरे चाहने से गई है, शायद ये सब सिर्फ एक अट्रैक्शन था, शायद मैंने थी ये सब स्टोरीज पकाई, शायद यू नेवर लव्ड मी एंड आई वाज जस्ट अनदर फकिंग गाय इन योर लाइफ, तेरी सारी प्रॉब्लम्स हमेशा मेरी थी और लाइफ में कुछ भी नहीं था बेबी तुझसे बड़ा, कोई भी नहीं था मेरे साथ खड़ा, हिम्मत से तूने भी नहीं कभी मेरा हाथ पकड़ा और मैं खुश हूं, देयर आई गेव माय बेस्ट और जो बन पड़ा मैंने सब किया, पर अफसोस तुझे कुछ याद नहीं और ये सब कुछ बेटा जी आपको कम पड़ा, यू नो आज तक हिम्मत भी नहीं जुटा पाया हूं मैं तेरे फोटोज तक डिलीट करने की, गुस्से में पहले फेंक देता हूं फिर ढूंढ ढूंढ के ले आता हूं तूने जो रिंग दी थी, चुप चुप के दूसरों के फोन से अभी तक मैं तेरे व्हाट्सएप के पिक्स चेक करता हूं होपिंग कभी तो तूने लिखा होगा तेरा रियली रियली मिस माय नीड, करते
करते थे ना, आधे आधे घंटे के हम दोनों के ब्रेकअप, फिर कैसे रोती हुई शक्लें बनाकर करते थे ना एक दूसरे को अपनी पिक्स व्हाट्सएप। हाँ मैंने बोला था चली जा, जानता था लंबा नहीं चलने वाला ये नाटक, पर पता नहीं था इस बार तो लौटेगी नहीं, तेरी लाइफ में कोई और आ चुका ना बेबी यार। 10 दिन में तू किसी और के साथ में थी, इतनी भी तुझे क्या जल्दी थी मुझे सुधरने का, मुझे संभलने का, एटलीस्ट मेरी जान एक मौका तो देती। मैं भी एक वीक इंसान ही हूँ बाबा, हो गई यार मुझसे गलती, ये कंफ्यूजन था सॉर्ट हो जाता, लेकिन ये करने की तुझे क्या जरूरत थी। बहुत जल्द मैं देखना तुझे भुला दूंगा और मेरी लाइफ में कोई और लड़की आएगी, मैं दुनिया की उसे सारी खुशियां दूंगा, वही होगी मेरी सबसे पहली प्रायोरिटी। तुझे क्या लगता था हाँ मैं जिंदगी भर तुझे लेकर रोता रहूंगा? ओह फक आई एम रॉन्ग, मैं जानता हूँ तेरी जगह कोई नहीं ले पाएगी। सब कहते हैं रीनो जस्ट लेट गो, पर तू बता मैं तुझे कैसे जाने दूं, यू आर माय लिटिल पपी ना, अब तू बता ऐसी हालत में मैं क्या करूं, कब तक ऐसे डिनाइल में रो रो कर मैं अपनी लाइफ जीऊं, काश ऊपर वाला मुझे एक मौका दे कि तुझसे आकर मैं ये कह सकूं। क्या बताऊं दिल में यूं खामोशियां है क्यों, तू बता मैं क्या करूं, तुझे मैं कैसे जाने दूं कि तुझे मेरी याद।